अविवाहित तरुणांना हेरून लग्नाचा बनाव करणार असणाऱ्या टोळीस धुळ्यातील चाळीसगाव रोड पोलिसांनी गजाड केले आहे या टोळीने धुळे शहरातील एका तरुणाला तीन लाखांचा गंडा घातला होता तक्रार प्राप्त होताच चाळीसगाव रोड पोलिसांनी धडक कामगिरी करत अगदी शिताफीने या टोळीला जेरबंद केले आहे शहरातील चाळीसगाव रोड परिसरात राहणाऱ्या तरुण ज्ञानेश्वर रोहिदास चौधरी हा आपल्या लग्नासाठी मुलीच्या शोधात असताना एजंट मोरे याने सुंदर अशा बनावट नवरी मुलीला फोटो दाखवला सदर मुलगी पसंत आल्याने तरुणास त्याच्या नातेवाईकांनी त्याचा विवाह घाईघाईत लावला त्यानंतर बनावट नवरी व बनावट मुलीच्या आईने संधी साधत त्या ठिकाणाहून पळ काढला होता या टोळीला पकडल्यानंतर आज चाळीसगाव रोड पोलिसांनी यावेळी बनावट नवरी व तिचे बनावट नातेवाईक बनणाऱ्या आरोपींना हातात पोलिसांनी दिलेले फलक लक्ष वेधून घेत होते तथापि बनावट नवरी मुलगी ही अल्पवयीन असल्याने तिची रिमांड होम मध्ये आहे दरम्यान या कारवाईमुळे धडकी आहे पोलिसांनी पकडलेल्या टोळीने अन्य तरुणांची फसवणूक केली असल्याची शक्यता आहे पोलीस त्या दिशेनेही तपास करीत असल्याचे माहिती सहाय्यक पोलीस अधीक्षक ऋषिकेश रेड्डी यांनी यावेळी दिली आ, एक ट्वेंटी थर्ड अगस्त को एक चालीसगांव रोड की पुलिस स्टेशन के अंडर एक तकरार हुआ है उसमें एक बत्तीस साल का व्यक्ति था तो उसने एक मैरिज एजेंट को कांटेक्ट किया था अः तो वो मैरिज एजेंट दूसरी मैरिज एजेंट को उसका नाम दिया था उसको कांटेक्ट किया था फिर ये जो मैरिज एजेंट है उसने एक लड़की दिखाने के लिए ये जो हमारा कंप्लेनेंट को मध्य प्रदेश पंसाले गांव है आ, तो वहां पे बुलाया गया था तो वहाँ पे उसने एक फेक सेटिंग करवाया थी उसने एक उसको लड़की भी दिख, दिखाई थी उसको माँ करके दिखाई थी उसका लड़की का बाई करके एक आदमी को ऐसे पूरा एक फेक सेटअप उसने करके आ, एक मैरिज का इनिशियल जो दिखाने वाला है वो उसने कर दिया फिर उसके बाद उस लोगों ने वापस आ गया शादी फिक्स करवा लिया फिर उसके बाद वो जो एजेंट है उसने तीन लाख रुपए मांगनी किया एंड ये जो आदमी है उसने तीन लाख रुपए उसको पैसा भी वापस पैसे दे दिया फिर उसके बाद उसने शादी के लिए गया था शादी उसको मध्य प्रदेश में वहां पे एक मंदिर थे वहां पे हो गया फिर उसके बाद वहां पे शादी होने के बाद वो जो जब आते आते जब दूल्हे वापस आता ना साकरी में वो जो उसका माँ आनी उसका जो जो लड़की है दोनों वहां से भाग गए फिर उसके बाद उसको पता चला ऐसे उसको फसवनुक हो गया आ, फिर हमारा पुलिस स्टेशन में आके उसने तकरार दिया फिर उसके बाद हमने इशू को सीरियसली लिया बिकॉज ऐसा इशू सिटी में दोन तीन वेला हुआ है तो हमारा एपीआई चालीसगांव रोड जीवन बोर्ड उसकी टीम के साथ उसने आठ दिन आ, पूरा एफर्ट्स लिया उसका सीडीआर एनालिसिस किया आ, वहाँ पे जाके हमने सीसीटीवी देखा बहुत सारे एफर्ट्स लेने के बाद हमने उसमें जो आ, जो मेन लोग है उसको हमने पांच लोगों को अभी आठ लोग आरोपी किया हमने उसमें हमने पांच लोगों को अभी ताबे में ले लिया उसमें एक आ, जो उसने लड़की दिखाई गई है वो माइनर गर्ल है तो उसको हमने आ, नाम हम रिवील नहीं कर सकते बट जो अदर लोग है जो आ, उसका माँ जो बना है उसकी जो घर दिखाया वो घर की मालक है एंड उसका जो बाय है तो ये पूरा फेक सेटअप को हमने चालीसा रोड पुलिस स्टेशन ने हमने बस्त किया है एंड उसमें और दो तीन लोग है हम और अरेस्ट करने की है तो वो लोग भी हम अरेस्ट कर देंगे इसमें हमने एक बाइक जब्त किया है एंड उसमें जो कैश दिया हमने बीस हजार तक कैश दिया है उसमें जो एक मेन एजेंट है वो अभी तक अरेस्ट नहीं हुआ है वो हो गया तो हमारा और भी अच्छा रिकवरी हो जाएगा तो ये पूरी कार्रवाई के लिए मैं छालीसगढ़ रोड पुलिस स्टेशन स्पेशली हमारा पी एस एंडे साहब है ना उसने बहुत मेहनत लोकनायक न्यूज